ये वीडियो उनके लिए जो समझते हैं कि बैटरी के बगैर फ्रिज नहीं चल सकता। ये देख सकते हैं फ्रिज वीडियो के अंदर इस वक्त रनिंग कंडीशन पे है। तो अभी ऊपर चलता है, आपको सिस्टम दिखाता हूँ। ये देखें, ये मेरे पास इनवर्क्स का इन्वर्टर है। लाजमी नहीं है कि आपके पास इन्वर्क्स ही बगैर बैटरी के चलाता है। आजकल तकरीबन जितने भी हाइब्रिड इन्वर्टर हैं वो बगैर बैटरी के चला सकते हैं फ्रिज को और घर की दूसरी चीज़ों को। ये आप देख सकते हैं, मैंने इसके साथ से जो है वो बैटरी डिस्कनेक्ट की हुई है। मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये देखें इसके साथ बैटरी बिल्कुल भी नहीं है। मेरी बैटरी थोड़ा मसला कर रही थी तो मैं वो वारंटी क्लेम के लिए डीलर को दे के आया हूँ। तो देख सकते हैं बीपी लिखा हुआ है, जिसका मतलब है कि बैटरी नहीं है। और अब देख सकते हैं कि इसमें जो इनपुट पावर आ रही है वो 356 वाट थी, और ये अभी जो इनपुट है वोल्ट है पीवी से वो 340 वोल्ट है। सोलर पैनल से जो आ रहा है इनपुट एसी जो है वो ज़ीरो है। और ये आप देखते हैं करंट जो है वो 1.1 एम्पेयर है जो पीवी से आ रही है। बैटरी वो है ही नहीं, इसलिए 0 वोल्ट 0 एम्पेयर सब कुछ उसका 0 है। और इसमें मैं दिखाऊंगा कि आज के दिन में अभी जो लोड पड़ा हुआ है वो 458 वाट का था। तो ये देखें आज अभी तक 1880 वाट जो है वो जनरेट हुए हैं। इस महीने 75 यूनिटें जो है वो हमारी सोलर ने बनाई हैं। और इस ये पूरे साल के जितना बनाया है और ये अब तक कितनी बना चुका है उसके बारे में डिटेल दी गई है। तो ये मैं वापस जा रहा हूँ। तो इसके लिए करना आपने कुछ भी नहीं है, बस आपके जो पैनल्स हैं वो तरतीब से लगने चाहिए, सही उनका एंगल होना चाहिए, तो ये सिस्टम रन करेगा। तो आप भी ट्राई करें। अगर कोई मुश्किल पेश आ रही है तो कमेंट में लिखें, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। अब तक के लिए